और अब मैं बुलाऊंगा हमारे पख्तून टिंकर फोरम से कासिम जान साहब को कि आए और आप साथ खिताब करें। कासिम जान साहब, پلیز دا ویڈیو شیئر کے ٹول ملگری تا اپیل دا ویڈیو شیئر یو کم طاقت کو تاغی دا استعمالی ہو لگا ہوتو نن بازا شان جلسہ دا دے خبری گواہی بھائی چی زمون کا نظلمو لا رسول نشینی ہے دا پختون لا رسول نشینی ہے پختون سور کشی رائی سارا ولے منظور سور کشی رائی سارا ولے بلا خبر ازادو کہ دیر خلق دا سوال اللہ پورتا کئی کہ دا منظور پشار سوک ازور ترم رہے گراندنے افسکر کی بھی او وقل لرائی نورا شاہ سو رہے دا پختون پشار دا پختون پشار دا منظور پشار پختون دے دا منظور پشار پختون ترمے دے او پختون ظلمو دا پیسا لکھ لکھا تر صوفو زمان مطالبات نہیں پورا شرعی تر صوفو دا پختون تا مطالبات نہیں پورا شرعی دا تحریف و جہری پختان زمین پختان زوانان دا بخابران بکی و پدیر کی دا یوی خبری خاص خاص و تاسو تا پتلا چی دا تحریف دا امن تحریف دے دا دا امن تحریف دے زمان چی ہر جنب تحریف دے من چی بہن را رسول عدم تشدد پر آر مزور خلق پر آر کوشش کئی چنونگا تشدد پر آر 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 آرائی ومونگا تشدد مکم ولی کہ پر تشدد کی ناکار دا پر تشدد کی نفرق دے اور پر آدم تشدد کی کامیابی دا ویڈیو شیئر کے ٹونل گری تاپیل دے دا ویڈیو شیئر کے پر آدم تشدد کی اور ولی دا اور مونگا لکھنا چاہی پختانو مونگ دا سیس پختانو مونگ پلی خار کی او پلی سمت کی مونگ امن بارو مونگ بلا امن پارا جو تو جہد کے ہو دلتا ہمیشہ سازی شنشی مونگ دا خلق پتر جنگ ویلو خنم دا امن سلدہ کہ مونگ بلو اگچا سرن جنگی ہو مونگ بلو اگچا سرن جنگی ہو بلکی چوک چون جنگی مونگ بلا اول خلاب جنگی ہو دا اول سازی شنگ اللہ کامی حق ہو او پاکرہ کی سوابائی دا کال ماں پہ رکا ہوا میں کھانی وقت رحمہ شاہ صاحب پدیشے میں لگا پکفو ہو داستر کو جہالات کی کنگیس کے مول وارڈی من کرو پرتنو لگا مکتو ہو مول وارڈی داستر کے جہالات کی کنگیس کے مول وارڈی داخر کا دفعہ سر پر مول وارڈی یا جہالات کا مول وارڈی یا جہالات کا مول وارڈی
انقلابی نظر کے لیے بلاؤں گا عبد الجبار خان مسافر کو شروع کرو کر آمد اس کسی نے خدا ہی چروئی بخشن کے اور آن کے لیے وچوں لو گرو پشتنو رون ہوتا اور خاص کر اگر خانہ ہوتی شیر چالیفو ماں وائی پشتن خوشتنی شوی بطا دریا سب پشتنا ویڈیو شیئر کے پلیز ڈیرا مہربانی ہو کے ویڈیو شیئر کے پلیز ٹول ملگری تاپیل دے دا ویڈیو شیئر کے سندھ کے جو عوامی ورکر پارٹی کی جنرل سیکرٹری ہیں یونس راہو صاحب ان کو بھی درخواست ہے کہ وہ آ جائیں اسٹیج پہ انشاءاللہ چروورا سی بیا حال ول گیدر سر حاجی برن بھائی
हम फैसल जिले के और करामत वाली सिविल सोसाइटी से ताल्लुक है, उनको दावत देते हैं कि वो स्टेज पर आए। और जिब्रान नासिर, मैं पहले भी अनाउंसमेंट कर चुका हूँ कि वो स्टेज पर आ जाए। और एक दरख्वास्त, ये पीछे हमारे जलसे के पीछे जो लोग रो रहे हैं, भाइयों आप इस जलसे को कामयाब करने के लिए आए हैं तो आगे आ जाए। और अब मैं स्पीच के लिए बुलाऊंगा बलोच कॉन्फ्रेंस पर रहनुमा मुहिम खान बलोच को। मुहिम खान बलोच, वीडियो शेयर के प्लीज। आज किस शिष्ट मामला में देखा, यही मैं शेष करता हूं कि मैं शिष्ट के जब कराची आया, प्लेटफॉर्म से मैंने इसी कराची के आज का इस्तेमाल मुझे उस वक्त के जो है इस्तेमाल याद आ रहा था। इस वक्त मंजूर हमारे दरमियान नहीं है, उसकी कोई कमी नहीं है। मंजूर ने तुम्हें नौजवान पैदा किए, ये सच सच क्यों रहे अभी मेरे दोस्तों? एक बैनर अभी यहाँ सामने बैठा हुआ है, वो भी जाए जिन्होंने बोला है कि इस वर्ष आर्मी से हम अपील करते हैं, यहाँ बैठा हुआ है वो थे, यहाँ बैठे हुए चली उनके बातों में बैनर का। मैं चीफ जस्टिस को जो है और आर्मी की चीफ भाजपा को कहता हूँ, बलोचों की कई देखो यहाँ मंजूर की जो चाद है, जो क्या चाद पश्चिम की कौमी तक दे देश के हमारे जो आवाज उठी है, यकीनी तौर पर ये आवाज आजादी की जरूर बात करता है। आजादी से आप यहाँ पर ना हो जाए अन्याय का जो हो, जो आजादी को नहीं समझ सकता। आजादी का मतलब जमहूरियत है, अगर किसी को जमहूरियत में यकीन है तो जमहूरी के मायने में आजादी होती है। आजादी मानना कोई जुर्म नहीं है, हम आजादी पहले से मानते थे, आज भी हम आजादी मानते हैं कि हमें हमें सरजमीन में जो है एक आजाद कानून की हैसियत से बलोच को अपनी जमीन पे जो है रहने दिया जाए, पश्तून को जमीन पे रहने दिया जाए। मेरे दोस्तों को बात यह है कि हकूक की बात है, दोस्तों अली वजीर और मोदी उड़ावर पहुंच चुके हैं, हम उनको जो सलाम और खुश आमदीद कहते हैं। अभी वो चंद मेहमान आपके दरबार स्टेज पर होंगे, भरपूर तालियों में उनका इस्तकबाल करें। हमारी तैयारी में रोया मोदी और अली वजीर पहुंच चुके हैं, आपकी इंतजार की बढ़िया खबर।
ऐसा ना हो कि वहाँ मुश्किलों का वहाँ जाओ और जबरदस्ती सामान ये लेकर आए।
अब मैं हमारी बहुत बहादुर बहन बहुत दिलेर और भाई बात जो इस तहरीक में बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया जिन्होंने और लाहौर में जिनकी गिरफ्तारी भी हुई लेकिन वो डटी रही। तो अब मैं गुजारे जा रहा हूँ पाकिस्तान वर्कर पार्टी के रहनुमा असमत शाहजहां को आज और बिल्कुल ठीक है आपको झुकाने के लिए कम अंदाज़ तक
आखिर में मैं एक नारा लगाना चाहती हूँ। आपने मेरे साथ कहना है कि आओ हमारे साथ चलो, और ऐसे आपने कहना है आओ हमारे साथ चलो, कब तक चलोगे हाथ चलो, आओ हमारे साथ चलो, चलो रुक रहेंगे के हाथ मानो, आओ हमारे साथ चलो, हम तंग है फौजे गलती से, आओ हमारे साथ चलो, हम तंग है सरकार की दहशत गर्दी से, आओ हमारे साथ चलो, हम खौफ खौफ में जाते हैं, आओ हमारे साथ चलो, हम जबर कब तक छोड़ोगे हाथ चलो, चलो रुके के हाथ चलो, शुक्रिया शुक्रिया। आप यहाँ रुके आपको चादर पहनाएंगे चादर पहनाएंगी और रिसाला शाह जो इशारो वो भी देंगे अली भाई से दरख्वास्त है और दुआ देना। नहीं, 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 नहीं,
Yeah, yeah, yeah.
दिया लेकिन वो कौन सी कुवत है, वो कौन सी ताकत है जिन्होंने उस शहजादे को हमारी बहनों से उनके शौक उनके भाई किसके छीने, हमारी हमारी धरती पर माइंड किसकी बचाए, हमें चेकपोस्टों पे हमें हमारे बहनों बेटियों को कितनी कौन कर रहा है, वतन कार्ड विनाशक कार्ड के होते हो हमें दोनों दोनों चेहरे का हम किसके बनाए हैं, 30,000 से ज्यादा लोगों को किसकी छीना है, हमें जवाब दिया जाए भद्रल्ला किसने हमें तोहफे में दिया, सोफी मोहम्मद किसने हमें तोहफे में दिया, मैं दुनिया हकीमल्ला धाधा ये किसने हमें तोहफे में दिए, दोस्तों ये वर्दी वालों मुख्तलिफ कुवतों इन सवालों के जवाब ये महबूब मंजूर इस्ताद आपसे चाहते हैं, इस आग इन अंगारों को आवाज दो, इन अंगारों को आवाज दो, मंजूर दोस्तों जो जख्म हिसाबे रख रहा है उन जख्मों के लिए जय थे और दूसरों पर हम की जरूरत है, अदरवाइज इस आग पर को हवा दो के शोले बनेंगे और जो छोले बनेंगे वो सब तरफ फेटेंगे, ये आप सब हक की मैं अपनी बात पश्तों के इस शेर के खत्म करता हूँ, लगा सा है दसवंदर चप्पू तमकिन, वाह वाह लगा सा है दसवंदर चप्पू तमकिन, दान समंदर के जिंदू ने भी नमन करा आप नारा ना लगाइए जो दहशतगर्दी इसके पीछे वर्षी है, क्योंकि हमारे जितने दोस्त यहाँ से अगवा किए गए हैं पिछले दो दिनों में वो सारे वर्दी बागर्दी और बगैर वर्दी दोनों ने उठा के कर रहे हैं, तो मेहरबानी करिए हमारे दोस्तों को जिनको आपने अगवा किया है जिनको आप उठा के लेकर गए हैं जिनको आप इलीगली डिटेन करके रखा है उनको रिहा कर दीजिए, उनको छोड़ दीजिए, और जो लोग इस जलसे गांव में आना चाहते हैं तो हमको वहां से रोकना हमें आने हैं, लाइटिंग का जो सिस्टम है वो आ रहा है अभी तक नहीं छोड़ा है, बराए मेहरबानी उन तक हमारा ये पैगाम पहुंचाएं कि हमारे सबर को आजमाए, ये एक पुरामन अच्छा एक लाइट पहुंच चुकी है, एक सिस्टम रहता है, और अभी मैं किताब के लिए दावत दूंगा इंडियन के रहनुमा शेर मेहमद मसूद को, ये एक दरख्वास्त करूंगा सिक्योरिटी इदारों से कि बराए मेहरबानी ये जलसा तो होना ही होना है, आप जितना रोक रहे हो होना होना है, ये जो लोग देख ले ये क्राउड देख ले ये जो लोग हैं रोड पर उनको तंग ना करें, ये थाने में ये पुरामद लोग हैं, इनका कोई और इरादा नहीं है, इनकी अपनी फरियाद है वो करेंगे, वो कराची के लोगों के सामने अपनी फरियाद करने आए हैं, इनका कोई ऐसा एजेंडा नहीं है, पुरामन लोग है इनको जलसा गांव में आने दे, आपकी मेहरबानी होगी, जो दिलों के दर्द है आप जानता है, स्टेज के तशरीफ फरमा पीटीएम के रहनुमा अली वजीर मोहसिन नायर डॉक्टर सैयद आलम और दीगर रहनुमाओं और मुखालिफ तंजीमों और समाजी तंजीमों के रहनुमाओं और मेरे साथ पंडाल में बैठे हुए मासूम और चुके पख्तूनों अस्सलाम वालेकुम, मैं आपको
दिल के अंदर का इस जलसा जगह में पहुंच चुके हो। ये किरण और वाक्या आज आपने मर्द को भी शिकस्त दी और कर्म को भी शिकस्त दी। हैराज कैसे तुमको पेश करता हूं और इन बातों की बोतों को वार मारता हूं। अच्छे बारह आयु बनी है, बारह आयु को कुछ लोगों ने चश्मा बना लिए थे। कल ही डांस कल्चर की थी, लेकिन हम इन मुख्तर बिरुदों से बारह आयु का भी हिसाब लेंगे, सलाह का सरसा भी हिसाब लेंगे। हम फाटक के तमाम जलसे में जो जुल्म और बर्बरी हुई है उसका भी हिसाब लेंगे। हम शहरों में और देहातों में जो जो ज्यादा हुई है उनका भी हम पूरा पूरा हिसाब लेंगे। वक्त आ रहा है, वक्त आ रहा है, जालिम अंजाम जो पहुंच रहा है और मजलूम की आवाज बुलंद हो रही है और इंशाल्लाह मुझे जो बार बार कहने के बाद की बात मुख्तसर करना। मेरे दोस्तों, ये हमारे रहनुमा जो भी आपको हिदायत देंगे मेहरबानी करें उससे न एक कदम आगे बढ़ना है, हमने एक कदम पीछे हटना है। ये मेरा आपको मैसेज है। वस्सलाम सलाम। इंडस्ट्रीज का कारोबार पूरी मां के या हो।